ग्रीटिंग्स स्टूडेंट्स। चलो बच्चों, आज हम इंग्लिश का कार्य करते हैं विद साउंड्स ऑफ अल्फ़ाबेट, जो हम पहले भी कर चुके हैं। ओके, एक बार रिवीजन करते हैं किस लेटर की क्या साउंड है। ओके, उसके बाद हम थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे, मैच द लेटर्स। ओके, फर्स्ट वी स्टार्ट ए। ए लेटर की क्या साउंड है? अ। बी की ब। सी की क। सी की साउंड क्या है? क। डी। डी की साउंड ड। ई की ए। एफ की फ। जी की ग। ये बात याद रखना, सी की साउंड और जी की साउंड। सी की साउंड, अब ये मत सोचना कि सी की आवाज आ रही स, नहीं, सी की साउंड क और जी की साउंड जी नहीं ग। ओके, और एच की ह। ओके, आगे बढ़े। आई ई। जे ज। के क। एल ल। जो हम बोल रहे हैं उसी में से आवाज निकल रही है। ओके, एम म। एन न। ओ ओ। पी प। क्यू क्वे। आर र। एस स। टी ट। ओके, यू अ। जैसे यू फोर क्या होता है? अम्ब्रेला। यू से स्टार्ट होता है, बोलते क्या? अम्ब्रेला, ऐसे बोलते हैं। ओके, वी की व। डब्ल्यू वो। एक्स एक्स। एक्स की क्या? एक्स। वाई य। जेड ज। ओके, ये हम कर चुके, एक बार रिवीजन हो गया। अब हम आगे बढ़ते हैं। मैच द लेटर्स विथ इट्स साउंड। जो हम ये बोल रहे हैं साउंड, उसको किससे मैच करना है? लेटर से। किस लेटर से कौन सी साउंड मैच होगी? ओके, जी। जी की साउंड क्या बताई थी? अभी हमने रीड की थी ना, जी की साउंड ग। तो यहाँ पर हम जी की साउंड ग को ढूंढेंगे। ये है, इससे साथ मैच कर देंगे। ओके, टी। टी में किसकी आवाज आ रही है? टो। ट की आवाज आ रही है ना, तो किससे मिलाएंगे? ट से। डी में ड। ड की आवाज आ रही है। ओके, समझ रहे हो ना? इस तरह आगे बढ़े। एन। एन में किसकी आवाज आ रही है? न। न की आ रही है ना, न को देखो, ये रहा न, इसको इससे मिला देंगे। पी। पी में किसकी आवाज आ रही? प की। प को देखो, ये रहा हमारा प, इसको इससे मिला देंगे। सी। सी का मैंने आपको पहले भी कहा था, लर्न करना है। सी की साउंड क्या है? क। सी की साउंड स नहीं क, तो यहाँ पे क को देखो, सी की साउंड क। ऐसे हमें मैच करनी है। तो आज का हमारा कार्य है, अपनी अपनी नोटबुक में सभी ने नीट एंड क्लीन करना है मैच द लेटर्स विद इट साउंड। एक लाइन में इंग्लिश के अल्फ़ाबेट लिखने हैं और एक लाइन में हिंदी के, अलग अलग। फिर इनको इसी तरह से मैच करने हैं। ओके, फिर आप हमें अपनी नोटबुक चेक करवाओगे। ओके, गुड, बाय बाय।